ये देखो मैंने इसको खोल लिया है और यहाँ पे देखो ये सब जो बॉटम है जो यहाँ पे है, सब जो की है, ये सब जो यहाँ पे की है, ये सब ना बहुत ही सॉफ्ट है। प्रेस करने से ये हो जाता है। जेब्रोनिक्स मेरा था उसमें ना बहुत ही हार्ड है, इसमें बहुत ही सॉफ्ट है। यहाँ पे देखो बहुत ही सॉफ्ट। तो यहाँ पे 3 कीज दिया गया है, 3 कीज मतलब ये वाला है 3 हॉट, ये है म्यूट, एसपी का कीबोर्ड यहाँ पे है, एसपी का मेरा लैपटॉप। दोनों कॉम्बिनेशन अच्छा रहेगा दोनों के बीच में, दोनों में फाइट नहीं करेगा। जेब्रोनिक्स जो था एसपी लगा था, जेब्रोनिक्स में जो कीबोर्ड यूज किया था एसपी मतलब वो उसके साथ डेली मतलब झगड़ा होता था, डेली फाइट, इसलिए खराब हो गया उम्र, इसलिए मैंने एसपी का कीबोर्ड लिया और एसपी का मेरा